A warm noon to everyone. I, Rishika Multani, feel glad to welcome you all here in the session of second Orange City Literature Fest by SDR Knowledge Foundation. The session will be of 40 minutes. Our topic for this session is Let's Talk About How to Become a Writer by our guest speaker, Naveen Chaudhary Sir, and moderator, Pure Hartman. Naveen Sir is an author and a satirist. He is also a photographer and Hindi blogger by heart. His political thriller, Janta Store, is soon going to be adapted as web series. He works as Associate Marketing Director at Oxford University Press and leads social science discipline marketing globally. Our moderator, Pure Heart, a surgeon by profession, a writer by heart, and a seeker in spirit. She is forever in flight on the wings of imagination, soaring into the virtual realms of words and verses. She thrives on books, on chai, on fictionalizing philosophy and philosophizing fiction. She has been writing since she was 8. Her poems and short stories have found their place in various magazines and anthologies. Her first novel, Where There's a Will, won the first prize at manuscript contest held at Pune International Literary Festival 2015. A genre called Hope was launched during Orange City Literature Fest 2019 and is truly a genre with a difference. Handing over the session to you, ma'am. Thank you, Rishika. And I welcome Naveenji. Welcome to this session. And we have a treat in store for all our viewers today. Naveenji, he started with satire and blogging. So he started with nonfiction and then he moved on to fiction. Whereas for me, I started off with fiction, as Rishika just said, and now I'm trying to pen down a book, a nonfiction book. So we thought, let us find a midway and let us make this session experimental. And let's make it semi-fiction. So let's start then. So actually what happened today was that Naveenji, after reading aapke Janta Store padke, you have so many fans that Rishika's friend, he's a great fan of yours. So he's written as a fan mail. So main aapke liye thoda sa wo padke bataungi. Sure. Okay. To wo shuru karte hain. पाय लागू नवीन सर, मैं प्रवीण प्रधान, मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूँ. मैं आपके राजस्थान यूनिवर्सिटी वाले रूम के बगल वाले रूम में रहने वाले रविशंकर पी प्रधान का सुपुत्र हूँ. पापा की तरफ से मैसेज है खास आपके लिए. अरे नवीन, तुम तो बड़े छुपे रुस्तम निकले. नेवर न्यू यू हैड द लिखने वाला कीड़ा इनसाइड यू. योर कमेंट्स. Actually, even I was not sure that I have a likhne wala keeda. It developed much later. So, initially, mere ko koi matlab writing ka, you were writing poems since 8, but I didn't had anything like that. Maine jo hai pehla mera shuru hua tha social media ke saath, aap keh sakte. So what I used to do, main logon ko koi story sunaya karta tha ki aise ho gaya, ya koi bhi situation pe unko baatein kaha karta tha. वहां पे मुझे एक फ्रेंड चंडीगढ़ में उस पीरियड में मैं था, मेरे फोटोग्राफी ग्रुप में एक फ्रेंड था, उसने मुझे कहा कि आप इसको लिखते क्यों नहीं है, कहाँ लिखा जाए. तो ही सजेस्टेड ब्लॉग. नाउ ब्लॉग वाज समथिंग व्हिच आई वाज रीडिंग एवरीवेयर ऑन इंटरनेट एंड न्यूज़पेपर कि ब्लॉग जो है काफी नई चीज है, काफी लोग अपने व्यूज के थ्रू दे रहे हैं. तो फॉर मी इट वॉज समथिंग न्यू एक्साइटिंग एंड ही क्रिएटेड अ वेबसाइट फॉर मी naveenchaudhary.com. सो दैट वाज समथिंग व्हिच आई सेड कि अरे यार मेरे नाम से वेबसाइट बन गया, यही बहुत बड़ी बात है. दिस इज आई थिंक 2009, इन बिगनिंग ऑफ 2009. सो आई स्टार्टेड राइटिंग समथिंग वेरी सीरियस काइंड ऑफ. आई थॉट आई एम अ मार्केटियर, सो आई विल राइट मार्केटिंग केस स्टडीज. मैंने 3-4 लिखी भी उसके ऊपर. इनफैक्ट एलके आडवाणी के बारे में भी मैंने मार्केटिंग में, जब उनको क्यों पीएम की पोस्ट के लिए नहीं कंसिडर किया गया था, उसके लिए मैंने लिखा था कि कैसे मार्केटिंग पोजीशनिंग खराब होती है, कहां गया वो भी ना मार्केटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से लिखा था. आफ्टर रीडिंग दैट समवन सेड कि मेरे एक एक्स बॉस ने कहा था कि व्हाई डोंट यू राइट ह्यूमर, और जो पॉलिटिकल तुम कमेंट मारते रहते हो उसको क्यों नहीं लिखते हो. तो मैंने फेसबुक पे शुरू में जस्ट टू टेस्ट मैंने लिखना शुरू किया थोड़ा थोड़ा, और वो पॉपुलर होने लगे. देन आई स्टार्टेड डेवलपिंग इट मोर इन टर्म्स ऑफ ब्लॉग. सो पहले 300 वर्ड्स से शुरू किया,
फिर ऐसे 500,000 वर्ड्स 2,000 वर्ड्स तक मैंने लिखा एंड इट इज 2009 टिल 2014 तक मैं अपने ब्लॉग पे ही लिखता रहा स्टार्टेड विद 5 रीडर्स सो 5 मी माय वाइफ एंड 3 अदर पीपल सो उनको धक्का मार मार के पढ़ाया मैंने from 5 readers to each blog started going to 5000 10000 readers so that's what happened so wahan se mujhe ek bar feel aaya ki I should do something and one of my friend many of viewers might be knowing him Saurabh Dwivedi Saurabh works for LearnTop.com which is a very popular website nowadays yes LearnTop.com naya naya shuru hua tha Saurabh and me we both were colleagues earlier Saurabh ne kaha ki jab aap likh rahe hain to aap hamare sath kyun nahi likhte kuch and I was not sure ki ye itni badi website hai get to the group ki hai I should write for it or not so once he just picked my article and messaged me ki dosti ke nate maine utha liya hai and I am sharing it and that article got 5000 plus shares in one day my the number of readership was much higher of course and then I felt this is something which can be done then I started writing seriously and that was the time when I started taking my writing seriously that this is something which I can do aur fir wo dheere dheere develop hona shuru hua reading ka to mera habit jo tha wo beech mein band tha lekin wo bhi mera shuru ho chuka tha so with reading and writing I started learning how to write and I realized I can't write very much wo jo flowery language hota hai literature wala kafi deep waisa main nahi likh sakta the way I speak main usi tarike se likhna prefer karta hu to maine usko jo youth ki language hai jis tarah se hum apni bhasha mein baat karte hain usko karna chahiye ये सोचते हुए मुझे लगा कि let me write and then this is how first novel came in. Wow, that is such an inspiring story. Anyway, आपकी letter आगे पढ़ते हैं. मेरे पापा ने आपकी किताब 3 बार पढ़ी है लेकिन अपना नाम कहीं भी नहीं मिला आपकी जनता स्टोर क्या अमेजिंग बुक है What made you write this book? नाम जो है लिखना बहुतों का मुश्किल हो जाता है ना तो 1,500-2,000 लोगों को मैं जानता था उस टाइम में तो दिस बुक इज नॉट एंटायरली लाइक बहुत सारे लोगों को ये लगता है कि इस बुक के अंदर दिस इज बेस्ड ऑन ट्रू इंसिडेंट्स दैट्स अ फैक्ट बट दिस बुक इज नॉट 100% ट्रू आई पिक्ड सम इंसिडेंट्स व्हिच रियली हैपेंड लाइक देयर इज अ रेप केस इन दैट बुक दैट एक्चुअली हैपेंड इन दैट होस्टल और उस टाइम का एनवायरनमेंट वैसा ही था कि लड़की के अगेंस्ट लोगों ने बोला सो वो इंसिडेंट कहीं मेरे दिमाग में बैठ गया था काफी समय तक कि जिसके साथ रेप हुआ उसके करेक्टर असैसिनेशन शुरू हो चुका था और उस टाइम में मैं थोड़ा बहुत थिएटर वालों के साथ भी जुड़ा हुआ था तो मैंने एक नुक्कड़ नाटक किया था तो दीज आर फ्यू थिंग्स व्हिच एक्चुअली हैपेंड एंड देन आई पिक्ड इट इन द स्टोरी तो ये करके उसके बाद की सारी स्टोरी फिक्शनल है तो ये एक डिफरेंस है कि यस यू पिक ट्रू लाइफ इंसिडेंट बट देन यू हैव टू फिक्शनलाइज सो दैट रीडर्स गेट इंस्पायर्ड बाय इट Now, why this particular book? So I had 2-3 different kind of thoughts in my mind. एक था कि मैं love story करता हूँ. पहली book normally हर कोई वही करता है और वो youngsters के साथ connect भी हो जाता है. Thought काफी वही था. शुरुआत भी हुई इसके ऊपर. और मेरा उसमें idea था कि मैं humorous love stories लिखूँगा. लेकिन वो 2016 जब JNU वाला incident हुआ था, जिसमें वो नारेबाजी हुई और उसके बाद काफी debate, national debate. हाँ. वो जो डिबेट था उस डिबेट के बाद आई फेल्ट दैट जिस तरह की डिबेट दोनों साइड से आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट एनी वन साइड दोज हु वर प्रो लेफ्ट एंड दोज हु वर एंटी लेफ्ट दोनों की तरफ से पब्लिक में जिस तरह की बातें हो रही थी आई हैव सीन दैट पॉलिटिक्स सो आई नो जो आप सोच रहे हैं और जो आपको दिख रहा है वो तो है ही नहीं अंदर तो कुछ और हुआ है अंदर का गेम कैसे होता है और कैसे मैनिपुलेट किया जाता है वो लोगों को नहीं पता एंड यूनिवर्सिटी इज समथिंग जो छोटी सी चीज दिखती है लेकिन वहां से बहुत कुछ बड़ा होता है और वहां से फिर मैंने वो लव स्टोरी का आइडिया ड्रॉप कर दिया आई थॉट आई शुड एक्चुअली राइट समथिंग अबाउट इट जहां पे कि यूनिवर्सिटी पॉलिटिक्स लोगों को नजर आए और वो फिर मैंने स्टार्ट किया तो थोड़ा बहुत मैं इस बीच में डीयू में क्या चलता है जेएनयू में क्या चलता है और राजस्थान यूनिवर्सिटी का तो मेरा एक्सपीरियंस था ही तो मैंने उनको मिक्स किया क्योंकि मेरी जो स्टोरी थी जो मेरा एक्सपीरियंस है दैट वाज फ्रॉम 1995 टू 2000 और हम 2016-17 में बुक लिख रहे हैं उन बच्चों की बात कर रहे हैं जो शायद उस टाइम पैदा ही हुए होंगे जो मेरी बुक पढ़ेंगे हाउ दे विल कनेक्ट तो ये मेरे लिए था कि वो टाइमलाइन जो है वो टाइमलाइन डिफरेंट होने के बावजूद इंसिडेंट्स वैसे पिक हों और वो स्टोरीज हों जो उस टाइम भी होती थी जो आज भी होती पॉलिटिक्स में थिंग्स विच आर वेरी मच सिमिलर विच यू कैन कनेक्ट तो उसको ध्यान में रखते हुए मैंने उसको किया हालांकि थोड़ा सा वो पीरियड दिखाने के लिए मैंने उसके अंदर पेजर की बात की है क्योंकि मोबाइल फोन 24 रुपीज वॉज आउट गोइंग कॉल दैट टाइम
एंड अभी तो रिशिका को नहीं पता होगा कि हम इनकमिंग के भी 100 रुपए देते थे. दैट वाज हाउ इट वाज. सो पेजर और एम्बेसडर कार चला करती थी. तो वो कुछ एक चीजों को मेंशन किया है बट सारे इंसिडेंट्स को इस तरह से किया ये नजर आए. अब मुझे लगने लगा कि बुक काफी सीरियस हो रही है, तो वो सीरियस ना रहे और मजा आए इसके लिए फिर मैंने उसको ट्विस्ट डालने शुरू किए और वो थ्रिलर के फॉर्मेट में बन गई. इनफैक्ट बुक के एक बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है श्याम जोशी, जो कि होम मिनिस्टर है. श्याम जोशी का कैरेक्टर इस, मैंने 7 ड्राफ्ट लिखे थे इस बुक के, छठे ड्राफ्ट तक श्याम जोशी का कोई कैरेक्टर ही नहीं था इस बुक के अंदर. ही केम इन 7th ड्राफ्ट. और तो इस तरह से वो चेंज होता गया कि कैसे इसको करना है. तो वो आपको जो इनका क्वेश्चन था मेरे दोस्त का कि यहाँ पे कई बार हमें अपने को खुद को नहीं पता होता कि हमारे अंदर क्या है और हम कैसे उसको डेवलप कर सकते हैं. इट डेवलप्ड लेटर. तो कोई भी अगर देख रहा है, कोई बुक लिखना चाहता है, तो जरूरी नहीं है कि आपने बचपन में कुछ लिखा है नहीं किया है. यू कैन स्टार्ट एट एनी टाइम. यू जस्ट हैव दैट काइंड ऑफ विल कि हाँ मुझे करना है, ये करने की इच्छा. यू नीड टू फील दैट यू नीड टू शेयर दैट थिंग विद द वर्ल्ड. तो कंटिन्यू करते हैं इनका लेटर. मुझे भी आप जैसा बनना है. पापा कहते हैं बेटा हमारा बड़ा नाम करेगा, मगर ये तो कोई ना माने कि मेरी मंजिल है यहाँ राइटिंग की दुनिया में. पढ़ने का भी शौक है. वैसे सक्सेसफुल राइटर बनने के लिए व्हाट क्वालिटीज शुड वन हैव? ये काफी कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन. देयर कैन बी मेनी आंसर्स टू दैट. अभी अगर आप सबसे अलग अलग बात करेंगे सबको, सबका आपको अलग आंसर मिलेगा. लेट मी टेल यू माई एक्सपीरियंस द वे आई डिड. मेरे को जो चीज सबसे ज्यादा समझ में आई वो है कि अगर आपको राइटर बनना है, देयर आर 3 थिंग्स व्हिच आई फॉलो. फर्स्ट यू हैव टू रीड अ लॉट. रीड अ लॉट बिकॉज यू गेट डिफरेंट पर्सपेक्टिव, डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू, एंड यू ऑल्सो लर्न हाउ थिंग्स कैन बी प्रेजेंटेड. तो मैं कम से कम 100 किताबें पढ़ी होंगी जब मैंने उस टाइम तक किया था. मेरी पढ़ने की स्पीड और उसके बाद बढ़ी, लेकिन मैं हर साल कम से कम 10-12-15 किताबें तो हर साल में पढ़ता ही था. तो ये सब पढ़ते रहे हैं आप, बहुत सारे पर्सपेक्टिव को समझते हैं, चीजों को देखते हैं, एंड हाउ इट कैन बी प्रेजेंटेड. सो यू लर्न फ्रॉम बाय रीडिंग एंड देन यू मेक इट योर ओन. सेकंड इज ऑब्जर्वेशन. अगर आप फिक्शन राइटर हैं या आप नॉन फिक्शन राइटर, बोथ केस ऑब्जर्वेशन मैटर्स. फिक्शन में कोई भी आपकी स्टोरी नहीं पढ़ता, ऐसा मेरा मानना है. लोग उस स्टोरी में खुद को ढूंढते. क्या आप उसको उस स्टोरी में कहीं पर ले जा सकते हैं? आज भी अगर प्रेमचंद की गोदान आज भी डिस्कशन की जाती है, अब देखिए अंग्रेज तो रहे नहीं, उनकी कहानी अंग्रेजों से पहले की थी, बट यू विल बी एबल टू कनेक्ट. क्योंकि अगर आपका कभी भी गांव से वास्ता रहा हो, आपने किसानों को नजदीक से कभी भी देखा हो, तो आपको कहीं ना कहीं उसका जो मेन कैरेक्टर है होरी, वो आपको आज भी दिखेगा अपने गांव के खेत में या कहीं और. इस तरह के किसान आपको नजर आएंगे. ये जो आप हमारे अराउंड जो सोसाइटी है, हम जिस तरह के लोग हैं, वो उसमें होना चाहिए. और ये तब आता है जब आप ऑब्जर्व करते हैं कि चेंजेस क्या हो रहे हैं. मैं जैसे पिछले क्वेश्चन में कह रहा था, 1995 से 2000 की स्टूडेंट पॉलिटिक्स एंड 2015 से 20 की स्टूडेंट पॉलिटिक्स, इसमें क्या चीजें सिमिलर हैं, क्या डिफरेंसेस हैं. अब ये एज अ राइटर देन यू डिसाइड की व्हाट यू वांट टू पिक. सो ऑब्जर्व. एंड थर्ड इज रिसर्च, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट. नॉन फिक्शन के केस में तो बहुत ही ज्यादा है, पर फिक्शन में भी है. अगर आप फिक्शन में ऐसा कुछ लिख रहे हैं, अगर जो साइफाई अगर नहीं है, जहाँ पॉलिटिक्स है या लव स्टोरी है, तो वहाँ पे चीजें जो है ऑथेंटिक लगनी चाहिए. फिक्शन के नाम पे आप फेरी टेल नहीं बेच सकते. फेरी टेल इज फेरी टेल, वो सेपरेट हो गया. लेकिन जब भी आप एक सीरियस कुछ ऐसा लिखना चाहते हैं, तो रीडर उससे कनेक्ट करना चाहता है, वो स्टोरी के थ्रू अपनी सोसाइटी को जानना चाहता है. इसे आप रिसर्च कीजिए, जो आप लिखना चाहते हैं वो चीज वैसी ही है या नहीं है, उसके बारे में क्या डिफरेंट ओपिनियन है लोगों के, और लोगों से बात कीजिए. अगर आप मेरी बुक में जाएंगे, मेरी बुक के अंदर डेट्स के साथ है स्टोरी, क्योंकि उसमें कई चीजें जो 16 दिसंबर 1995 को हुई है, हम बता रहे हैं अक्टूबर में क्या हुआ, सर डेट्स आगे पीछे हैं. उन डेट्स के साथ डे लिखा हुआ है, इट्स मंडे और थर्सडे. क्योंकि मुझे लिखते टाइम था कि नॉमिनेशन के लिए 7 दिन मिलते हैं, 7 दिन में जो है बीच में एक संडे आता है, संडे को नॉमिनेशन नहीं हो सकता. मैंने वो डेट्स चेक की 1995 से 1998 की कौन सी डेट है. और मेरे को थोड़ा सा मूवीज का शौक है, तो मैंने मूवीज का भी उसमें बीच में जिक्र किया है कि लड़के किस दिन मूवी देखने गए. अच्छा, मेरी स्टोरी में एक जगह था कि मयूर जो हमारा की प्रोटैगनिस्ट है, उसकी फ्रेंड शाहरुख खान की मूवी देखना चाहती है, कुछ कुछ होता है, और उसकी डिस्कशन चल रही है. वो डिस्कशन लिखने के बाद जब मैंने टाइमलाइन चेक किया, क्योंकि उसके बाद इलेक्शन होने थे, मैं टाइमलाइन चेंज नहीं कर सकता, आई चेक कि कुछ कुछ होता है आई नहीं थी उस टाइम. अच्छा, तो आपको मूवी चेंज करनी पड़ी. तो
मैंने वो चेंज किया, मैंने देखा कि जिस डेट को मैं बात कर रहा हूँ उसमें सत्या आई थी, तो फिर मैंने सत्या का उसके अंदर जिक्र किया कि सारे दोस्त सत्या देख के आए हैं। मयूर की फ्रेंड इस बात पर गुस्सा है कि मुझे शाहरुख की मूवी देखनी थी, शाहरुख की उस टाइम कोई और मूवी आई थी राम जाने, तो मैंने फिर उसका जिक्र किया। और फिर 2 महीने बाद जब कुछ कुछ होता है आनी है, देन आई मेंशन कि अच्छा तुझे उस दिन हम दिखाने ले जाएंगे। ये छोटी छोटी चीजें हैं, ये रीडर्स को कनेक्ट करती हैं, रीडर्स को उसके साथ जोड़ती हैं। तो जो मेरे एज ग्रुप है जैसे शाहरुख खान के जो फैन थे और जो मनोज वाजपेयी के, हम लोग उससे कनेक्ट होते हैं। एंड दिस जनरेशन ऑल्सो नो शाहरुख एट द सेम टाइम। वो जो है तो रिसर्च, ऑब्जर्वेशन एंड रीडिंग, दीज आर द 3 थिंग्स यू मस्ट डू। और राइटिंग में कोई एक दिन में स्टार नहीं बनता। मुझे पहला नॉवल लिखने के लिए 8 साल लगे थे ब्लॉगिंग करके वो करते हुए। और ऐसे ही अगर आप किसी की बात करें, कल मैं देव प्रकाश से बात कर रहा था, काफी पॉपुलर राइटर है हिंदी के, लेकिन उनको 15 साल लगे स्टेज पर वो पहुंचे वहां आने में। तो वो हमें टाइम लगता है, तो वो पेशेंस जरूर रखिएगा। ये मत सोचेगा कि आज हम आए और आज ही एकदम हो जाएगा कि हर कोई मुझे जानता है, मेरी फोटो छपेगी, लोग मेरे पीछे आएंगे, ऐसा कुछ नहीं है। वो धीरे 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 विद द टाइम डेवलप। तो बस प्रवीण को ये समझ लेना चाहिए कि टेक्स्ट बुक्स के अलावा भी उसको पढ़ना है, और बस वो ही काफी नहीं है। और चलो उसका लेटर आगे पढ़ लेते हैं हम लोग। तो आई हैव अ ग्रेट आइडिया फॉर अ बुक। मैं अपने मोहल्ले में होने वाले झगड़े और पॉलिटिक्स के बारे में लिखना चाहता हूँ। आई हैव कलेक्टेड ऑलमोस्ट 20 instances ऑफ फाइट्स एंड नोटेड देम डाउन। नाउ दैट आई हैव अ आइडिया, आई थिंक आई एम रेडी। I hope you agree. ये बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है, मेरे ख्याल से बहुत कम लिखा गया है। हालांकि पहले उसके अंदर जो है लोगों ने लिखा है जिसमें गांव की पॉलिटिक्स, अगर हिंदी की हम बात करें, गांव की पॉलिटिक्स खूब आई है रेणु में और इसमें गांव के लोगों का है। मैं सजेस्ट करूंगा प्रवीण कि आप ये इन बुक्स को जरूर पढ़ें, जहाँ पे कि हम अपने छोटी सोसाइटी को दिखाते हैं एक छोटे एंगल। जब मोहल्ले की पॉलिटिक्स की बात करते हैं तो बड़ी ही इंटरेस्टिंग होती है, और मोहल्ले के झगड़े। अभी जो मोहल्ले के झगड़े हैं, ये झगड़े लोगों को इंटरेस्ट बहुत नहीं करेंगे। उन झगड़ों में अगेन वही बात है कि हमारे लाइफ का क्या है, और क्या मैं उस मोहल्ले में मेरे मोहल्ले के लोगों को देख सकता हूँ? क्या कोई है जो कि ऊपर वाले से नीचे जाते, कोई बाइक से जा रहा है और ऊपर से पानी फेंकते, रंग ध्यान नहीं रखते कि हमने उसके ऊपर पानी फेंक दिया। आपके में भी होंगे, पिक ऑल दोस थिंग्स कि जिससे हर कोई कनेक्ट कर सके, लोगों को लगे। दूसरा, उस स्टोरी का मोटिव क्या है? इसके 2 तरीके हो सकते हैं। अगर मुझे ये स्टोरी लिखनी है, मैं इसको 2 तरीके से लिखूंगा। या तो मैं इसको शॉर्ट स्टोरी में, बहुत छोटी छोटी स्टोरीज के अंदर कन्वर्ट करता हूँ। तो छोटी छोटी स्टोरी में एक कोई मैसेजिंग होगी, और वो मैसेजिंग कुछ भी हो सकती है। जैसे कई बार सिर्फ मिसकम्युनिकेशन के चक्कर में झगड़ा हो गया किसी का, तो आप वहां पे बता सकते हैं कि मिसकम्युनिकेशन किस तरह से होता है, क्योंकि रीडर को वही चीज समझनी है कि क्या डिफरेंस है। या मोहल्ले में प्यार भी होता है तो आप उसको शेयर कर सकते हैं, तो वो छोटी छोटी स्टोरी बन सकती है। अगर इसको एक नॉवल बनाना है तो नॉवल के थ्रू देन व्हाट यू वांट टू शो, ये आपको कहीं के दिमाग में सोचना पड़ेगा। जब मैं जैसे जनता स्टोरी लिख रहा हूँ, यूनिवर्सिटी की स्टोरी, लेकिन यूनिवर्सिटी की स्टोरी के थ्रू मैं पॉलिटिकल लैंडस्केप को दिखाना चाहता हूँ। लेकिन जब आप मोहल्ले की बात करें तो वहाँ पॉलिटिकल लैंडस्केप को पूरा नहीं दिखा पाएंगे, लेकिन उसका थोड़ा सा हिस्सा आ सकता है। कैसे? जैसे आज की तारीख में लोग सिर्फ इसलिए, क्योंकि मैं बीजेपी सपोर्टर हूँ, मैं कांग्रेस सपोर्टर हूँ, मैं आम आदमी सपोर्टर, उस बात पे दोस्तों में भिड़ जाते हैं। हाँ जी, वो तो मोहल्ले के अंदर आ सकते, सोशल मीडिया पे भी झगड़े हो रहे हैं। हाँ, तो हम लोग जो है उन चीजों को उसमें पिक कर सकते हैं। तो आपको वो आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि कौन से ऐसी इंटरेस्टिंग चीजें हैं, और एंड ऑफ द डे उसके थ्रू हम क्या दे रहे हैं रीडर को। दैट्स सो ट्रू एंड सो वेल सेड। तो आगे चलते हैं। मेरे कैरेक्टर्स भी इंटरेस्टिंग है, प्लॉट भी ओके है, मैसेज भी देना पड़ेगा क्या? What is more important in your opinion? Plot is most important मेरी नजर में। और यहाँ पे भी आप अगर writing के अंदर कोई भी एक answer correct नहीं है, ये answer हमेशा change होगा depending what you are writing and how you are writing or what kind of writer you are. So for me, plot is always important. मेरी किसी book में कोई character मेरे लिए important नहीं, मेरे लिए वो पूरा incident important होता है और उसके लिए characters आते हैं। लेकिन कई जगह पे characters बहुत इम्पॉर्टेंट हो जाते हैं। अगर आप महाभारत की बात करें, महाभारत में कैरेक्टर्स बहुत इंटरेस्टिंग है, प्लॉट के साथ कैरेक्टर्स भी हैं। आपका जो प्लॉट है, उस प्लॉट को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए वो कैरेक्टर्स का रोल बहुत अहम हो जाता है, और इन कैरेक्टर्स को वहां पे आपको बताना पड़ेगा। उन कैरेक्टर्स से लोगों को कनेक्ट करें, हमेशा ये लिखते हुए ध्यान रखें कि वो कनेक्शन कैसे होगा, उस कैरेक्टर को क्या मैं विजुअलाइज कर सकता हूँ पढ़ते हुए। तो ये विजुअलाइजेशन जो है वो आपको वहां पे दिखाना पड़ेगा कैरेक्टर्स के साथ।
अब जो मैसेज की बात है, नॉर्मली ये माना जाता है कि राइटर्स को सोसाइटी को एक मैसेज देना चाहिए. मैं उसको मैसेज नहीं कहूंगा. मैं पिछले क्वेश्चन में जब आपको ये कह रहा था कि देना क्या चाहते हैं, देना क्या चाहते हैं से मेरा मतलब है कि क्या उसको एंड ऑफ द डे व्हाट ही इज गेटिंग, खुशी मिल रही है, कोई नई नॉलेज मिल रही है, हैप्पीनेस मिल रहा है. सो एनीथिंग व्हिच फुलफिल्स अ ह्यूमन्स इमोशंस. वी हैव सेवरल इमोशंस. वी वांट टू बी वेल्दी, वी वांट टू बी वाइज, वी वांट टू नो मोर थिंग्स, वी वांट टू गेट एंटरटेन. तो आप वो क्या करना चाहते हैं ये आप डिसाइड कर लीजिए. बाकी अगर उसके अंदर मैसेज निकल के आता है, मैंने अपनी बुक में कोई मैसेज नहीं दिया है, मैं कोई सोशल मैसेज नहीं है, मैंने सिर्फ एक स्टोरी बताई है. स्टोरी के थ्रू मैं चाहता हूँ कि लोगों को एक तो ये लगे कि अरे ये तो मुझे पता ही नहीं था, या मैंने ऐसा देखा, मैंने सोचा ही नहीं इसके पीछे ऐसा हो सकता है. वो जो शॉक एलिमेंट है, मैं वो शॉक एलिमेंट लोगों को देना चाहता था कि मेरा और सोच जी सोचने के लिए आपने मजबूर कर दिया. वो भी तो एक मैसेज ही हुआ जो कभी नहीं सोचा था, उस पे सोचने पे मजबूर कर दिया आपने. एज अ राइटर हमारा ये काम है. उसके बाद मैसेज जो है वो निकाल लेते हैं. उसके बाद तो ऑडियंस खुद ही मैसेज के अंदर से निकाल सकती है कि क्या है क्या नहीं है. तो मेरे ख्याल से आप बस प्लॉट को अच्छे से डेवलप करें, फिर उसके हिसाब से देखें कौन से कैरेक्टर्स हैं, उन कैरेक्टर्स को ढंग से डेवलप करें, उनकी जरूरत कहाँ है उसको देखिए, उस जरूरत के हिसाब से उनको वहां पर फिट कीजिए प्लॉट के. बढ़िया. तो अभी प्रवीण कहते हैं निबंध लिखने में सबसे अच्छे नंबर मिलते हैं, आप ही बताइए व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन शॉर्ट फॉर्मेट राइटिंग एंड नॉवेल राइटिंग एंड हाउ डिफिकल्ट इज इट टू राइट पेज आफ्टर पेज, इज इट टेम्प्टिंग टू गिव अप. गिव अप तो हमेशा टेम्प्टिंग होता है किसी भी चीज में, क्योंकि जब मेहनत, जैसे ही आपकी मेहनत शुरू होगी ना, आपको लगेगा कि यार छोड़ देते हैं, लेकिन वही चीज है जिसको कि रोक के रखना. इन टर्म्स ऑफ राइटिंग, बोथ टाइप ऑफ राइटिंग, अगेन इट डिपेंड्स हाउ यू थिंक. लाइक फॉर मी शॉर्ट राइटिंग इज डिफिकल्ट. मुझे लगता है नॉवेल के अंदर मेरे पास ज्यादा स्पेस है. सेम हियर. शॉर्ट राइटिंग बिकॉज़ देयर इज अ लिमिटेशन जिसके अंदर आपको देना है. अब ये डिपेंड करता है कि हाउ यू गिव मैसेज. लाइक फॉर मी इफ यू आस्क मी टू गिव वन लाइनर्स, आई कैन गिव फैंटास्टिक वन लाइनर. एक लाइन में मैं बात कह सकता हूँ, नहीं तो फिर मैं 80,000 वर्ड्स में कह सकता हूँ. बीच में जब मुझे छोटा कोई कहता है, मुझे बहुत बार मीडिया से वो आता है कि इस टॉपिक पर आर्टिकल लिख दीजिए, दे गिव मी 700-1,000 वर्ड. और मेरा वो हमेशा 2,000-2,500 चला जाता है. तो मेरे से वो होता नहीं है छोटा. ये अपनी अपनी उसके ऊपर है कि हाउ यू डेवलप, बट दिस इज अ स्किल. अगर आपको बात को छोटे में कहना है तो दोनों के अंदर डिफरेंस ये रहेगा कि आपको ये ध्यान रखना कि छोटा सा है, छोटे के अंदर वो सारी चीजें आ जाए. शॉर्ट स्टोरीज नॉर्मली जो होती हैं वो आपकी 500 वर्ड से 2,000 वर्ड से आप शुरू करके 20,000 वर्ड तक को हम शॉर्ट स्टोरी में काउंट कर लेते हैं. अब इतने के अंदर क्या आप वो सारी चीजें जो आप मैसेज देना चाहते हैं, जो स्टोरी बताना चाहते हैं, वो आ सकती है? इट्स गुड. नॉवल लिखने में जो सबसे बड़ा चैलेंज होता है कि बिकॉज इट्स बिग थिंग, यू स्टार्ट फ्रॉम समवेयर, इट एंड्स एट समवेयर एल्स, बीच में बहुत सारी चीजें आती हैं. तो उन सारी चीजों को जोड़ना, कनेक्ट करना, और ये जो है ये अपने आप में एक टेढ़ा काम हो जाता है. जब मैं थ्रिलर लिखता हूँ तो मेरे लिए तो बड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, कहीं बीच में ऐसा क्लू ना छूट जाए जिससे कि एंड में सबको पता लग जाए, या ऐसा नहीं कि मैंने शुरू में कुछ किया और एंड में मुझे कुछ और रह गया. तो जनता स्टोर में गलती हुई थी, फर्स्ट चैप्टर जो है वो ओपनिंग शॉट था. ओपनिंग शॉट में मैंने दिखाया था कि शूट आउट हुआ है, एक गाड़ी के ऊपर गोलियां चल रही है, किसके ऊपर चल रही है ये सब नहीं बताया था, वो सस्पेंस बना है. तो वहां दिखाया कि लड़के दौड़ रहे हैं, दो गोलियां लगी, एक कंधे पर लगी और एक जो है टच करके निकल. अब एंड में जब मैं आया था तो 90,000 वर्ड हो चुके थे, एंड में आते थे एक ही गोली चली, तो दूसरी गोली में भूल गया कि दो चल रही थी. ये भी जो है कनेक्शन, आपको नॉवल के अंदर इस तरह के चैलेंजेस रहेंगे कि सारे कैरेक्टर्स जो आ रहे हैं सही जगह पे आ रहे हैं, सही बात करके जा रहे हैं. और शॉर्ट स्टोरी का वही चैलेंज जो है कि कम में ज्यादा बातें कहनी, सागर में सागर भरना है. बिल्कुल बिल्कुल. तो ये पूछ रहे हैं ये राइटर्स ब्लॉक क्या चीज होती है. राइट राइट. ये मेंटल ब्लॉक है बेसिकली. हम क्या होता है जब भी आप कुछ लिख रहे हैं ना, जब आपको ये, क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि निबंध हमें लिखना है कि गाय हमारी माता है और उसके चार पैर हैं, वैसा वाला तो सिंपल हो जाता है. लेकिन जब आपको कोई मैसेज देना है, कोई स्टोरी देनी है, तो कन्विंसिंग बनाने के लिए या उसके मैसेजिंग के लिए कहीं ना कहीं स्टोरी हमारे को शुरू में लगता है कि दिस इज हाउ इट इज गोइंग टू गो. लेकिन वो स्टोरी बीच में आते आते, ऐसा कई बार कहा जाता है, कैरेक्टर्स जो है वो राइटर को हाथ पकड़ के चलाते हैं. बिल्कुल बिल्कुल. अब जब वो होता है, आपको कई बार लगेगा जो आपने सोचा था वो नहीं आ रहा,
वो मैसेज ही नहीं आ रहा, वो कहीं आगे टर्न नहीं बैठ रहा, और ऐसी कई जगह पे आप आके फंस जाते हैं कि अभी मैं इसको क्या दिखाऊं। जैसे पिछली किताब का मैं आपको बता था, 6 ड्राफ्टर श्याम जोशी नहीं थे, 7वें में आए, क्योंकि बुक एंड होने के बाद ही मुझे लग रहा था कि देयर इज समथिंग व्हिच इज मिसिंग, वो जो है कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ है, कैसे होगा। एंड उसके बाद मैं 2 महीने मैंने कुछ भी नहीं लिखा, मैं सोचता रहा कि कैसे कहानी पूरी होने का, कहीं तो मजा नहीं आ रहा, मैंने नहीं भेजा विषय को। 1.5-2 महीने के बाद मुझे अचानक खटका कि अगर एक कैरेक्टर और इंट्रोड्यूस हो जाए और वो कैरेक्टर जो है इन क्वेश्चंस का आंसर दे जो क्वेश्चंस मेरे दिमाग में, वहां मुझे लगा कि एक होम मिनिस्टर की एंट्री होनी चाहिए, तो वहां से फिर वो होम मिनिस्टर की एंट्री। तो ये जो है वो राइटर्स ब्लॉक मुझे लगता है कि एक तरह से अच्छी चीज है, क्योंकि वो आपको बहुत ईमानदारी से आप उसमें सोचते हैं, बहुत ईमानदारी से आपके अंदर कई सारे थॉट्स आते हैं, आप अपनी थॉट्स को काटते हैं, फिर उसको दोबारा तैयार करते हैं, तो ये उसका पार्ट है। तो ये राइटर्स ब्लॉक सबके साथ होता है, कोई भी हो। आपने तो 2 महीने उसको होल्ड पे रखा, मैंने एक बुक अपना 2012 से नहीं छोड़ा है, क्योंकि इट्स सो प्रेशियस फॉर मी कि मेरे को अभी भी लग रहा है अब कुछ तो है मिसिंग और मैं नहीं दे पा रही हूँ पब्लिशर्स को, मुझे समझ ही नहीं आ रहा है अभी अभी तक। मैं सोच रही हूँ कि आई री रीड इट, आई ट्राई टू थिंक की व्हाट्स मिसिंग, एंड बिकॉज इट्स दैट स्टोरी इज वेरी क्लोज टू माई हार्ट। वो तो बाहर छोड़नी ही है, पर वो कब, वो उसका मुहूर्त नहीं निकल रहा है। ये आपने बड़ी इम्पोर्टेंट बात कही, क्योंकि ये जो है जब आप स्टोरी को दे रहे हैं तो इट शुड नॉट जस्ट बी लाइक अ जॉब, यार ये मुझे खत्म करना है, मैंने करके दे दिया। आप स्टोरी बता रहे लोगों को, समथिंग व्हिच पीपल विल कनेक्ट, दे विल अंडरस्टैंड समथिंग फ्रॉम इट, दे विल लर्न समथिंग फ्रॉम इट। तो जब तक आप खुद कन्विंस नहीं है, आप किसी को उसको ना दे, उसको एक ड्यूटी की तरह मत कीजिए। अगर लगता है कि 2012 से 8 साल हो गए हैं, सो दैट्स हाउ यू आर वेटिंग, तो वो जो वेट है उसका वर्थ है, कि उस वेट के साथ भले ही आप शायद एक ही लाइन उसके अंदर नहीं ऐड कर दें, बट दैट वन लाइन कैन एक्चुअली चेंज द मेक अ डिफरेंस। सो इट्स अबाउट, नाउ आई एम सो इंस्पायर्ड, आई एम गोइंग टू गो बैक टू इट। थैंक यू। तो अभी प्रवीण जी कहते हैं, नो वन अंडरस्टैंड्स माय एंबिशन, अब तो मैंने सोच लिया है कि बोलकर कुछ फायदा नहीं, राइटर बन के ही दिखाना पड़ेगा खुद की मेहनत से। शो डोंट टेल इन लाइफ, यस, बट हाउ इम्पोर्टेंट इज शो डोंट टेल इन द स्टोरी? शो डोंट टेल, इसके लिए भी अगेन इट डिपेंड्स हाउ यू परसीव द थिंग्स। फॉर मी आई थिंक यस, फर्स्ट यू वर्क, आई एग्री समवेयर, आई एम वेरी मच इन लाइन, बट देयर आर मेनी पीपल हु बिलीव, टेल फर्स्ट, सो I believe कि do something and then show it, so वो better है कि मतलब I guess, अच्छा इन्होंने जैसे कहा है कि story के अंदर कुछ दिखा के will it be better showing versus telling how the story is going, तो शायद पूछ, वो शायद उनका मतलब हो सकता है शायद, like ये हो सकता है, ठीक है, तो story के अंदर दिखा के उसको एक बार मैं आपको फिर से पढ़ेंगे, मैं कुछ कंफ्यूज हो गया इसके अंदर। ओके ओके, वो कह रहे हैं हाउ इम्पोर्टेंट इज टू शो नॉट टेल इन अ स्टोरी। ओके, नाउ गेट इट, फाइन, सो यू हैव टू टेल, एंड ऑफ द डे यू आर राइटिंग, और यही एक राइटर का इम्पोर्टेंस है कि व्हाटएवर यू आर राइटिंग दैट शुड बी विजुअलाइज्ड, वो जो है एक रीडर को वो दिखना चाहिए आपकी राइटिंग के अंदर, जब आप एक सीन का डिस्क्रिप्शन कर रहे हैं। सो इफ आई हैव टू, लाइक आई एम सिटिंग हियर एंड मैं किसी दोस्त के घर आया हुआ हूँ, तो मैंने उनके घर पे जो है अलग से एक जगह मांगी है बालकनी में, तो बालकनी की जो खिड़कियाँ हैं, ये खिड़कियाँ जो है उसके ऊपर ब्लैक टिंटेड ग्लास है, और 4 खिड़कियाँ बंद हैं, एक खिड़की खोलता हूँ तो सामने जो है मुझे नीम का पेड़ नजर आ रहा है, उसके नीचे एक वो येलो कलर के फूल होते हैं जो किस तरह से निकले हुए वो नजर आ रहे हैं। तो ये जो विजुअलाइजेशन है जब आप लिखना शुरू करते हैं, सो दैट्स हाउ यू क्रिएट इट, तो वो सीन क्रिएट करना, यस दैट इज आवर जॉब दैट वी हैव टू डू। आई होप आई आंसर्ड इट। ऑफ कोर्स क्योंकि नॉट श्योर यू देन यू ट्रांसफर्ड अस टू योर फ्रेंड्स हाउस बाय डूइंग दैट, या तो आपको अगर उन्हें वहां ट्रांसफर करना है उस समय में, उस पीरियड में, उस स्टोरी में, तो आपके descriptions बहुत बहुत ज्यादा important है। हाँ जी, तो I'll proceed। मैं आप, अरे ये तो देखिए क्या बोल रहे हैं, मैं आपके पास नोएडा आकर रहने का विचार कर रहा हूँ राइटिंग में ट्रेन होने के लिए, माँ मेरे हाथों आपके लिए लक्ष्मी मिष्ठान भंडार वाले 3 किलो घेवर भी भेज रही हैं।
कहती है आप बहुत खाते थे यूनिवर्सिटी में फ्रेंड्स मिलके शायद. कहती है पढ़ने लिखने में भूख बड़ी लगती है. सो इज इट ट्रू जी दैट राइटर्स हैव देयर फेवरेट फूड्स, अ ग्रेट कप ऑफ कॉफी, मे बी इवन सम स्पेसिफिक म्यूजिक व्हाइल राइटिंग? व्हाट कंडीशंस मेक यू राइट बेटर? पहले तो भूख वाला जवाब है. मुझे भूख बहुत लगती है और मैं कई बार मुझे लगता है कि साइंस में हमें ये बताया गया कि हमारा जो है जब हम एक्सरसाइज करते हैं फिजिकल वर्क करते हैं तो हमारा खाना पचता है, हमें भूख लगती है. मुझे लगता है साइंस में कहीं ना कहीं मिसिंग है कि द वे वी थिंक द वे वी वर्क उससे भी हमें भूख लगती है. हमारा खाना मुझे लग रहा है यहाँ से जो है यहाँ जाता है और मैं तो कई लोग कहता हूँ कि जो फैट यहाँ जमा होना था वो मेरे पेट में जमा हो गया है. तो खाना हमारा जरूर फेवरेट है. इन टर्म्स ऑफ राइटिंग एनवायरमेंट इट वर्क्स डिफरेंटली फॉर एवरीवन. लाइक जब मैं लिखना चाहता हूँ तो मुझे एक साइलेंट एनवायरनमेंट चाहिए. लेकिन साइलेंट एनवायरनमेंट का मतलब ये नहीं कि मैं एक कोने में हमेशा ही रहूंगा. बट दैट द टाइम व्हेन आई एम राइटिंग आई राइट इट लाइक 2 घंटा में कंटिन्यूअसली फिर उसको करता हूँ. जब भी उसको करना होता है तो मैंने टाइम एक बनाया हुआ. तो ये कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि हर किसी का सोचने का एक एनवायरनमेंट होता है. उस एनवायरनमेंट को आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा. कई बार हमें नहीं पता लगता. मुझे बहुत से लोग कहते हैं उनको टॉयलेट में आइडियाज आते हैं तो मेरे साथ है, वहां तो मेरे को भी कभी कभी आते हैं उतना नहीं. सो हाउ आई थिंक व्हेन आई हैव टू राइट आई टेक अ सेपरेट प्लेस. वहां पे मैं अपना बैठ के सारा लिखता हूँ. लेकिन जो मेरे को सोचने का है मुझे कई बार ये रियलाइज हुआ कि मैं जब लेटा हुआ होता हूँ ऐसे ही तब मेरे को अपनी कहानी मेरे दिमाग में चलती है. ये ठीक है. तो सबका अपना अपना तरीका है. आपको वो आइडेंटिफाई करना पड़ेगा आपका कौन सा वो तरीका है. और जैसे ही मुझे वो क्लिक होता है कि हाँ लेटे हुए कि ये हो सकता था और ये ऐसे चेंज हो सकता था देन आई क्विकली ब्रेकअप. उसके बाद मैं उसको खटाखट कई नोट्स बना देता हूँ और फिर उसके बाद 2 घंटा जब भी लिखना है तो वो एक साइड एक एक एनवायरमेंट आ गया. तो आप छोटे से राइटिंग पैड्स या नोट पैड्स हर जगह रखते हैं अपने घर में? नहीं मैं मोबाइल पे गूगल कीप मेरे को हाँ बहुत हेल्प एग्जैक्टली करता है. गूगल कीप पे मैं इसको नोट करके रख लेता हूँ. ग्रेट कई ग्रेट बार अगर लिखने को आदत आता है तो मैं रिकॉर्ड कर लेता हूँ. हालांकि रिकॉर्डिंग वाले का जो ड्रॉबैक मुझे लगा मैं यही भूल जाता हूँ कि मैंने रिकॉर्ड किया था कभी. तो ये पूछते हैं वो आने की बात कर रहे हैं आपके घर में, तो बोल रहे हैं यदि आप चिंता ना करें, कोविड टेस्ट करा के ही आऊंगा, मास्क और सैनिटाइजर खुद का लाऊंगा, आपकी छाया बन के रहूंगा मैं। वैसे आपकी डेली रूटीन क्या है? लेखक बनने के लिए कितने बजे उठना पड़ता है? कुछ आहार विहार विचार आचार का पालन? व्हाट काइंड ऑफ डिसिप्लिन डज अ राइटर नीड? पहली चीज तो कंफर्टेबल हो जाइए. कोई एक एक इसका रूल नहीं है. डिसिप्लिन जरूर चाहिए बट यू नीड टू बी कंफर्टेबल फर्स्ट द वे यू आर. तो मेरे लिए मैं वर्किंग हूँ, मेरा अपना टाइमिंग रहता है. तो मैं क्या करता हूँ कि रात को 9 से 11 का टाइम मेरा राइटिंग टाइम होता है जब मैं लिखा करता हूँ. हालांकि अभी मेरा रोल चेंज हो गया था. मैं यूके टाइम से काम कर रहा हूँ पिछले 6-7 महीने से. तो अब जो है मैं रात के 11 से 1-2 के बीच में लिखता हूँ और फिर मैं सुबह देर से उठता हूँ. जो कि कभी भी आपके पापा तो डांटेंगे इस बात के लिए आपको कि देर से क्यों उठे. तो इट्स डिफरेंट द वे यू आर कंफर्टेबल डू इट. लेकिन डिसिप्लिन इसलिए बहुत जरूरी है क्योंकि अगर आप नहीं लिखेंगे तो आपको आलस आ जाएगा. जो आपने शुरू में पूछा था इज इट इजी टू गिव अप, यू विल एक्चुअली गिव अप. अगर आपका कुछ दिन रुक गया, आपका थॉट प्रोसेस कहीं कहीं एक बार रुक गया, आप इधर उधर बिजी हो गए, आपकी चीजें अटक जाएंगी और उसके बाद आपको वो दोबारा स्टार्ट करने में बहुत आलस आएगा. तो इसलिए वो डिसिप्लिन बनाना बहुत जरूरी है कि अगर मुझे लिखना है तो मुझे लिखना है. कई बार ऐसा होता है कि मेरे पास नहीं है लिखने को लेकिन नहीं बन रहा है. मैं नेक्स्ट चैप्टर क्या लिखना चाहता हूँ तो मैं सिस्टम खोल के उस टेबल चेयर पर बैठ जाता हूँ जिस तरीके से मुझे लिखना है. सिस्टम खोल लेता हूँ, फाइल भी खुल जाती है. अगर एक आध वर्ड है तो है, नहीं है तो आई स्टार्ट रीडिंग सम आर्टिकल. और वो जो 2 घंटे मैंने डिसाइड किया कि 2 घंटे मुझे यहाँ बैठ के लिखना था तो उस 2 घंटे को किसी और चीज में यूज नहीं करता. क्योंकि उससे जो मेरा माइंड है ये अगर राइटर्स ब्लॉक है, अगर थॉट नहीं आ रहा, वो रुका हुआ है, लेकिन मेरा बॉडी कहीं ना कहीं अननोइंगली मेरे दिमाग के अंदर ये चीज आ चुकी होती है कि मुझे लिखना है, मुझे इसके ऊपर काम कंप्लीट करना है. ये वाला जो डिसिप्लिन है ये उसके साथ आ जाएगा. इसलिए मैं जब भी मेरे पास आइडिया नहीं है तब भी मैं उन 2 घंटे को किसी और चीज में यूज नहीं करता. मैं उस 2 घंटे को चाहे कुछ और पढ़ने में यूज करूंगा और उसी एनवायरमेंट में बैठ के उसको पढ़ना. कंडीशनिंग जो आप बोल रहे हैं, खुद को कंडीशन करना. जी जी करना है. ओके
तो ये कहते हैं यदि क्वारंटाइन भी होना पड़े तो एक बुक तो लिख ही लेंगे उतने समय में. हाउ मच टाइम डज वन नीड टू राइट अ बुक, इसको तो बताना पड़ेगा आपका कि हाउ 7 drafts, इट्स अ ग्रेट थिंग. आई डिड 5 drafts ऑफ माई फर्स्ट बुक एंड देन हाउ मच टाइम टू गेट इट पब्लिश, हाउ मच टाइम टू राइट अ बुक एंड देन हाउ मच टाइम टू गेट इट पब्लिश. राइटिंग अ बुक का टाइम अगेन इट डिपेंड्स ऑन पर्सन टू पर्सन, हाउ क्लियर यू आर विद योर स्टोरी. आपको कई बार नई चीजें आती हैं. जैसे पहली बुक लिखने में मुझे 7 drafts आई कंप्लीटेड इन 2.5 इयर्स. ओके जो क्योंकि अगले जो ड्राफ्ट होते हैं उसमें आप कुछ चेंजेस करते हैं, कुछ चीजें आपकी सिमिलर रहती हैं, कुछ चेंजेस आते हैं, यस पहला वाला लिखने में आपको टाइम लगता है. तो ये जो है, लेकिन वही अगर आप बात करें जब 2018 दिसंबर में मेरी बुक आई थी, मेरे साथ 3 और मेरे दोस्त हैं जिनकी उसी टाइम बुक आई थी और उनकी तीसरी बुक आ चुकी है उसके बाद 2020 तक, तो वो लोग हर साल एक बुक लिख रहे हैं. तो मेरे लिए 3 साल के बाद दूसरी बुक आने वाली है. तो डिपेंड्स ऑन राइटर टू राइटर. और ये कई बार इस पर भी डिपेंड करता है कि आपका जो है जब लिखते टाइम वो चीजें कितनी इजी गोइंग जा रही है, तो ये मैटर करता है. जैसे इस वाली बुक का मेरे लिए 9 ड्राफ्ट हो गए हैं और ये 9 ड्राफ्ट जो है मैंने सिर्फ एक साल में किया है क्योंकि लॉकडाउन था. तो लॉकडाउन की वजह से मेरे पास वो टाइम ज्यादा था, तो मैं ज्यादा टाइम स्पेंड कर सकता था. और रोल जब चेंज हो रहा था तो थोड़ा सा मुझे 1-1.5 महीना तो ऐसा मिला जैसे मेरे पास काम ही नहीं था. उस 1-1.5 महीने को मैंने यूटिलाइज किया, तो मैंने 1 ड्राफ्ट तो पूरा उसी में कर दिया था. तो ये चीजें जो है आपके उसके ऊपर डिपेंड करेगी. पब्लिशिंग का टाइम जो है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है. फर्स्ट इस प्रोसेस को समझिए कि जब भी आप किसी बड़े पब्लिशर के पास जाते हैं, वो लोग साल में 150 से 200 बुक्स पब्लिश करते हैं. और इसके अंदर 200 बुक पब्लिश करने के लिए जो पूरा प्रोसेस है, दे गेट मैन्युस्क्रिप्ट, प्रपोजल पहले बोल देते हैं. तो सबसे पहले जब भी आप किसी पब्लिशर का अप्रोच करना चाहते हैं, यू शुड गिव देम अ प्रपोजल विद सिनॉप्सिस ऑफ योर बुक. पूरी मैन्युस्क्रिप्ट कभी नहीं भेजना, शुरुआत प्रपोजल से सिनॉप्सिस से करिए. ये मेरी बुक है, मैं इसको पब्लिश करना चाहता हूँ. सिनॉप्सिस में आप बताइए कि उसका सब्जेक्ट क्या है, कौन इसको पढ़ेगा, और अपने सैंपल चैप्टर्स, अगर शॉर्ट स्टोरी है तो 4-5 शॉर्ट स्टोरी, नॉवल है तो 3-4 चैप्टर्स उसके, पोएट्री है तो आप अपनी 5-7 पोएम्स भेज सकते हैं. एंड ट्राई टू चूज योर बेस्ट, क्योंकि उसके बेस पे तो आपका डिसाइड होना है. जब वो हो जाता है, पब्लिशर नॉर्मली टेक्स टू रिस्पॉन्ड 3 to 6 months ऑन योर प्रपोजल, क्योंकि उनके पास इतना फ्लो होता है. सेकेंड, देन वंस दे एग्री, यू आर आस्क फॉर द मैन्युस्क्रिप्ट. मैन्युस्क्रिप्ट आने के बाद वो लोग जो है उसको 2.5-3-4 महीने के अंदर उसका एडिटिंग का प्रोसेस होता है, और फिर प्रोडक्शन होना, मार्केट में जाना, दैट ऑल्सो टेक्स टू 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 एंड हाफ. सो ऑन एन एवरेज इट इज 1 year, 1.5 years प्रोसेस. लेकिन ये शुरुआत में होता है, इसके बाद जो है कई बार ये चीजें फास्ट हो जाती हैं. द मोमेंट लाइक यू नो यू आर गोइंग टू गिव बुक एट दिस टाइम, तो अगर आपने पब्लिशर से पहले बात कर ली, या पब्लिशर आपको जानते हैं, लाइक अब मेरी पहली बुक आ गई है, मेरे इन पब्लिशर को पता है कि नवीन की दूसरी बुक आनी है, टाइमलाइन वो मुझसे पूछ लेते हैं कि तुम मुझे बताओ तुम मुझे कब तक बुक दोगे. तो मैंने उनको कह दिया कि मैं आपको इस मंथ में नवंबर के एंड तक आपको बुक दे दूंगा, मैंने मिड में उनको दे दिया. तो वो अपना टाइमलाइन हिसाब से प्लान करते हैं कि अगर मेरे को बुक इस टाइम में आई तो मैं इसके बाद इसको एडिट कब तक करूंगा, बुक मार्केट में आते रहते, तो मेरे को अब 6 महीने के अंदर मेरी बुक आ जाएगी. दिस इज हाउ वर्क. लेकिन मैंने प्रपोजल उनको 6 महीने पहले भेज दिया था, ये मैं लिख रहा हूँ और ये इसका सिनॉप्सिस. नए राइटर्स को एक चीज तो बहुत ज्यादा ध्यान रखनी चाहिए, प्रपोजल और सिनॉप्सिस लिखते टाइम. जब एक पब्लिशर जो 150-200, और ये मैं आपको बता रहा हूँ कि किस तरह से हम सोचते हैं जब हम बुक पब्लिश करते हैं, तो 150-200 बुक्स के अंदर हमारे पास 60% हमारे ऑथर्स वो होते हैं, या 50% वो होते हैं जो हमारे साथ पहले छप चुके हैं. कुछ ऐसे होते हैं जो दूसरों के साथ पब्लिश होते थे और हमारे साथ आ रहे हैं. तो वी ऑलवेज वी आर इन टू बिजनेस, तो हमें इसको बेचना है, पब्लिशर को बेचना है. तो वो चाहेगा जो बिकता आ रहा है, जिसको लोग जानते हैं, उसको वो पहले पब्लिश करें. तो नए राइटर्स के लिए जो स्कोप बचता है 20-25% का ही बचता है उनके 150-200 बुक्स के अंदर. यू हैव टू मेक स्पेस इन दैट 20-25%, क्योंकि आप अकेले उनको प्रपोजल नहीं भेज रहे हैं. 200-300 लोग 500 लोग प्रपोजल उनको भेज रहे हैं, नए राइटर्स. आपको उसमें स्पेस बनानी है, और पब्लिशर के पास इतना टाइम नहीं होता कि इतनी डिटेल में सबके साथ जाए. तो इसलिए आपका जो सब्जेक्ट लाइन है, आपकी मेल की बॉडी जो है, आपका प्रपोजल जो है, वो जितना क्रिस्प और जितना अच्छा होगा, वो आपको उतना इजी करेगा उसके अंदर जाने के लिए. मैंने जब अपना प्रपोजल दिया था, मैं कई बार लोगों को कहता हूँ कि इफ दे वॉन्ट, तो अगर आप लोगों को कभी भी कोई भी जो ऑडियंस है, अगर आपको लगता है कि जिस तरह से मैंने प्रपोजल और सिनॉप्सिस भेजा था वो आपको चाहिए, तो आप YouTube चैनल का जो हमारा है इसके नीचे कमेंट पे अपना मेल आईडी डाल दीजिएगा, मैं आपको मेल पे भेज दूंगा. बट एंश्योर कि यू राइट अ गुड सिनॉप्सिस एंड गुड प्रपोजल.
ग्रेट. तो आई थिंक वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम, बट एक कुछ तो आप कहिए कि ही वॉन्ट्स टू नो कि मार्केटिंग घेवर लड्डू बेचने से तो अलग ही होगा. सो हाउ कैन इट बी, हाउ डज अ राइटर मार्केट हिज स्टफ? मे बी वी शुड एंड आफ्टर दिस, बिकॉज एक दो और सवाल है पर समय की पाबंदी है. हाँ, मैं बोलता बहुत ज्यादा हूँ तो आंसर बड़े हो जाते हैं. मार्केटिंग इज क्वाइट इम्पोर्टेंट. पहले जो था ये नहीं माना जाता था कि मार्केट होगा. पब्लिशर अपनी तरफ से मार्केटिंग करते हैं, बट एक राइटर को तैयार रहना चाहिए. पब्लिशर 200 बुक्स की मार्केटिंग करता है, उसके पास टाइम कम है और वो चीजें रेगुलर करता है, तो उसके यहाँ देखने वाले लोग इतना नहीं करेंगे. वन नीड टू क्रिएट अ फॉलोअर बेस, एंड देयर इज अ डिफरेंस इन सेल्स एंड मार्केटिंग. वन शुड अंडरस्टैंड दैट. एज अ राइटर, नेवर बिकम एन इंश्योरेंस एजेंट जो आपके घर पहुंच जाता है कि भैया मुझे आप इंश्योरेंस खरीदिए आज, या यूरेका फोर्ब्स वाले जैसे आते हैं, वैसे आपको नहीं करना है. वो सेल्स का काम है. सेल्स का काम है बेचना, वो पब्लिशर करेगा. मार्केटिंग इज टू मेक पीपल अवेयर अबाउट योर प्रोडक्ट, एंड दिस बुक इज योर प्रोडक्ट. जब आपको जहां भी मौका मिलता है, सो कॉन्टेंट के थ्रू, ईमेल के थ्रू, या फिर पोस्टर्स के थ्रू, जो क्रिएटिव्स के थ्रू, आप जिस भी तरीके से आप कंफर्टेबल हैं, आप उस तरीके से उस चीज को मार्केट करिए. लोगों को बताइए कि ये बुक है. मैंने जब अपनी बुक को मार्केट किया था, तो मेरे पास चूंकि एक ब्लॉग की वजह से ठीक ठाक फॉलोअर बेस था, उन लोगों ने मेरी बुक के लिए, वर्ड ऑफ माउथ मार्केटिंग किताबों में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है. जब तक कोई ये नहीं कहेगा कि मुझे बुक पढ़ के मजा आया, दूसरा आदमी खरीदता नहीं है. तो वो कुछ लोग आपके पास होने चाहिए जो बुक पढ़ें ईमानदारी से और उसको रिव्यू करें. जब वो आना शुरू हो जाएगा, मूव होगा. तो मैंने जब अपनी बुक को किया था, मेरी बुक चूंकि पॉलिटिकल है, उस बीच में राजस्थान के चुनाव हो रहे थे, फिर बीच में 2019 के इलेक्शंस हो गए, तो बहुत सारी चीजें थी जो कहीं ना कहीं कनेक्ट होती हैं. आई यूज्ड टू राइट अबाउट दैट, ये हुआ, इस इंसिडेंट को आप किस तरह से देखें. तो एज अ राइटर भी उनका मुझ पर कॉन्फिडेंस बढ़ता है कि अंडरस्टैंड्स पॉलिटिक्स, तो उनका मेरी बुक में इंटरेस्ट बढ़ता है. और कहीं पे अगर कोई चीज मेरी बुक से कनेक्ट करती है, तो मैं उसको कनेक्ट कर देता था. कोरिलेट, जी जी, करके इंटरेस्ट क्रिएट करिए. बट डोंट पुश, किसी के इनबॉक्स में जाके मत कहिएगा मेरी बुक क्यों नहीं खरीदी, मेरी बुक क्यों नहीं खरीदी, दे विल गेट इरिटेटेड. नहीं. तो एनीवे, प्रवीण हैज थैंक्ड यू एंड ही इज प्रॉमिसिंग दैट ही इज कमिंग टू योर हाउस. और and I enjoyed this session. I learnt a lot. And मैं एक छोटे से couplet से end करना चाहूंगी. चलो आज हम भी कुछ लिखते हैं. Pandemic में बाहर का हाल नहीं लिख पाते, तो अपनी छोटे से बिल का ही सही. औरों का हाल न लिख पाए, तो खुद के दिल का ही सही. तो okay. So thank you so much, Naveen ji. It was wonderful talking to you. Wonderful. Samia. Over to you, Rishika. Thank you, ma'am. Thank you, sir, for this amazing session. On behalf of Orient City Literature Fest and SDR Knowledge Foundation, we express our gratitude towards your acceptance for this session and the knowledge shared with us. I would also like to thank our radio partner 92.7 Big FM for the support. And lastly, I would thank our audience for attending this wonderful session. Our next session is The Longest Kiss, The Life and Times of Devika Rani at 3 p.m. Thank you very much. Thank you. Bye-bye. 20 years of existence. 2 universities. 23 educational institutes. Offering 137 courses. Thai Sony Group of Institutions, a vision beyond.